दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, बहुत ही मजा आएगा। चलो भाई। भाभी नमस्ते। नमस्ते। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। ये लीजिए भाभी जी कार्ड। रुको जरा। अबे साले साले तू रुको तुम लोग को बताते हैं। साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, ने बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीबी को परेशान किया है रे? टोपी वाला। साला तुम मरो यहीं, हम जा रहे हैं। हाँ,